अस्सलामुअलैकुम मेरी दी खातून फैमिली। ख़्याल और ख़्याल अपना अपना, और जितना हो सके इसको पॉजिटिव रखिए। तो आज मैं आपके साथ आमों का बचपन यानी कैरी और आसान अल्फाज में कच्चे आमों की नौरतन चटनी शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए 4 इंग्रेडिएंट तो हमें हरे चाहिए, जिनमें आधा किलो आम कच्चे, 1 अदद लहसुन की पोथी, 6 से 8 हरी मिर्चें आप चॉइस के हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं, और 20 से लेकर 25 तक हरा पुदीना, इसकी पत्तियां बारीक चॉप करके। और अगर हरा पुदीना अवेलेबल नहीं है तो घर में ड्राई मिंट जो पड़ा होता है वो भी इसमें इस्तेमाल हो सकता है। और सबसे बड़ी बात, ये 10 मिनट में, मिनट टू मिनट चटनी रेडी हो जाती है। फ्लेम में ऑन कर चुकी हूँ और आमों को धो के मैंने अच्छी तरह उसके पीसेस काट लिए हैं। जो शेप आपको पसंद है उसमें आप इसको काट लीजिए। मैंने लंबाई के रुख काटे हैं। तो 1 कप मैं यहाँ पे पानी शामिल कर रही हूँ। साथ ही इसमें जाएगा 1.5 कप चीनी का। मुझे इसका 1 तार या 2 तार का शीरा बिल्कुल नहीं बनाना, जस्ट इसकी शुगर के ग्रैनुअल जब बिल्कुल डिज़ोल्व हो जाएं, बस इतना ही इसको हमने पकाना है। अब ये मीडियम टू लो फ्लेम पे पकता रहेगा और विद इन 2 मिनट्स जो है इसका शीरा जो हमें रिक्वायर्ड है वो तैयार हो जाएगा। आहिस्ते आहिस्ते ग्रैनुअल मेल्ट हो रहे हैं। विद इन 2 to 3 मिनट्स इसके ग्रैनुअल बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। ये आपकी आंच पे डिपेंड करता है, स्लो रखेंगे तो इर्द गिर्द किनारों पे नहीं लगेगी। तो यहाँ ये डिज़ोल्व हो चुके हैं और मैं इसमें अब डालने जा रही हूँ आमों के कटे हुए वो पीसेस, जिनका कच्चा होना ना सिर्फ ज़रूरी है बल्कि इनका खट्टा होना भी उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। चीनी बिल्कुल अच्छी तरह डिज़ोल्व हो चुकी है। यहाँ आपने इसको 1 to 2 मिनट्स देने हैं ताकि पानी और चीनी का जो कच्चा पानी है वो ख़त्म हो जाए। ये साइड से लेकर अंदर तक सारे जो बबल्स आ रहे हैं, इट्स मीन ये अब रेडी है। और अब इसमें डाले जा रहे हैं आम। ये देखिए, ये यहाँ पे बिल्कुल रेडी है। ना ये शिवा 1 तार का शीरा है ना 2 तार का शीरा है, बस ग्रैनुअल रेडी हुए हैं और इनका पानी जो है चीनी पक चुकी है। इस तरह होगा ये कि आमों का जो कच्चापन है, खट्टापन है, उसमें चीनी बहुत अच्छी तरह हल हो जाएगी और शीरे के अंदर जो है वो आमों की खटास बहुत ज़बरदस्त मज़ा देगी। ये कह लीजिए कि तमाम जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो आपस में उनका खट्टापन, मीठापन वो मिक्स हो जाएगा और खट्टी मीठी ज़बरदस्त लजीज चटनी जो है 10 मिनट में रेडी हो जाएगी। अच्छा, इसलिए इसको नौरत्न चटनी कहा जाता है कि इसमें इसकी निस्बत जो है शहंशाह अकबर के दरबार के नौरत्नों से है। तो यहाँ पे ये कच्चे आम जो है शीरे में जा रहे हैं और आपने सिर्फ इसको 2 मिनट्स देने हैं। मैं यहाँ इसको सिर्फ 2 मिनट्स के लिए इस शीरे में घुमा रही हूँ ताकि इसमें शीरा और वो दोनों इतना मिक्स हो जाए, क्योंकि इसके बाद बाकी इंग्रेडिएंट भी इसमें शामिल करते जाएंगे। इस चटनी के टोटल इंग्रेडिएंट 9 हैं और जैसे आप शहंशाह अकबर के दरबार के 9 रत्नों से लिंक करके याद रख सकते हैं। बहुत इजी और ज़बरदस्त चटनी तैयार है। 2 मिनट में शीरा और आम जो हैं वो आपस में बिल्कुल मिक्स हो रहे हैं। अब इसके बाद मैं इसमें डालने जा रही हूँ कटा हुआ छिला हुआ लहसुन। लहसुन को आप चौकोर पीसेस में भी काट सकते हैं और लंबाई के इसी तरह भी काट सकते हैं, जिस शेप में आप इसको पसंद करना खाना पसंद करते हैं। तो यहाँ पे ये जा रहा है 1 पोथी जो है लहसुन की बारीक चॉप। और अब इसको फिर मैंने 1 मिनट पकाना है। 2 मिनट पहले आम पक चुके हैं और अब 1 मिनट जो है वो लहसुन इसमें पकेगा। तो इसके बाद मैं इसके साथ ही मैं इसमें डालने जा रही हूँ थोड़ा सा ज़र्दा रंग बहुत खूबसूरत कलर इसको देगा। ये ऑडिशनल है, आप चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं, नहीं है तो इसको स्किप कर दीजिए, लेकिन इससे कलर बहुत खूबसूरत आता है। अब 1 मिनट में लहसुन पक जाएगा इसमें, तो इसमें फिर शामिल किया जाएगा इसका तीसरा हरा इंग्रेडिएंट और 1 मिनट बाद ये आम मज़ीद गल जाएगा और लहसुन भी आधा गल चुका होगा। और हरी मिर्चें डालने के बाद जितनी इनकी रिक्वायरमेंट होती है गलने की, थोड़ा सा क्रिस्पी क्रंची और जितना एक चटनी के लिए एक मज़ेदार सा टेक्सचर होता है वो इसमें आ जाएगा। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ 6 से 8 हरी मिर्चें। हरी मिर्चें भी आप लंबाई या चको वो क्या कहते हैं चॉप्ड की तरह काट सकते हैं। मैंने इनका मुंह ऊपर से काट के इस तरह से मैं इसमें शामिल करने जा रही हूँ, क्योंकि मुझे हरी चटनी में या किसी भी चटनी में साबुत मिर्च बहुत अच्छी लगती है। तो इसलिए मैं इनको साबुत ऊपर से काट के ताकि अंदर तक इसके शीरा चला जाए और इसकी जो चिल्ली मिल्ली सा टेस्ट है वो भी शीरे में ऐड हो जाए। तो यहाँ ये चटनी जो है मेरी बस अब 1 मिनट के लिए मैं इसको पका रही हूँ। सारे इंग्रेडिएंट जो हैं वो क्रंची फॉर्म में और ज़बरदस्त तरह से रेडी हो जाएंगे।
और इसके साथ ही मैं यहाँ हरी मिर्चों के बाद डाल रही हूँ 2 टेबल स्पून वाइट विनीगर। वाइट विनीगर से खटास बहुत अच्छी हो जाएगी, प्रिजर्वेटिव रहेगा। आप इस चटनी को 3 महीने तक फ्रीज़र में या फ्रिज में रख कर बेफ़िक्री के साथ आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रीज़र में रख देंगे तो आपकी 6 महीने तक भी ख़राब नहीं होगी। निकालिए और फ्रिज में रख दीजिए और इसको इस्तेमाल करते जाइए। मैं जिस तरह करती हूँ मेरा यही पैटर्न है कि आपने चटनी एक दफ़ा बना ली, आधी आप उसको जितनी आपको चाहिए फ्रिज में रख लीजिए जार भर के, बाकी आप फ्रीज़र में फ्रीज़ कर दीजिए और हर जार को अलग-अलग आप फ्रीज़ कीजिए। मैं अब यहाँ डालने जा रही हूँ हाफ़ टी स्पून सॉल्ट का। अब हमने इसको सिर्फ 2 मिनट के लिए पकाना है और 2 मिनट बाद हमने वो ड्राई इंग्रेडिएंट इसमें शामिल कर देने हैं, जिसमें एक तो हो गई हमारी कलौंजी, जिसमें मौत के अलावा हर चीज़ की शिफा है, और दूसरा हाजमे के लिए मिंट लीव्स। मिंट लीव्स आप किसी भी फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हाफ़ टी स्पून जा रहा है कलौंजी और 22 से 25 जो है पत्तियाँ मिंट की बारीक चॉप करके इसको अब सिर्फ 1 मिनट के लिए हमने पकाना है, ताकि इसका भी जो कच्चापन है मिंट लीव्स का वो भी ख़त्म हो जाए और कलौंजी भी जो है अच्छी तरह से इसमें रच बस जाए। और यहाँ ये हमारी 10 मिनट झटपट मैंगो की ज़बरदस्त लज़ीज़ चटनी रेडी हो चुकी है। खाइए और एंजॉय कीजिए और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।